हेलो दोस्तों, मैं उमेश। आज यह वीडियो में हम जानेंगे कि महिंद्रा जीतो की जो गाड़ी होती है उसके इंजन से खिनखिनाहट की आवाज़ जब आने लग जाती है तब क्या करें जिससे कि वो आवाज़ बंद हो जाए और गाड़ी भी सही रहे, इंजन को कोई नुकसान ना पहुंचे। तो चलिए गाइस, वीडियो में आगे बढ़कर हम जानते हैं कि क्या करें। तो आप देख सकते हो गाइस, ये है महिंद्रा जीतो की बैक साइड। यहाँ पर है इंजन। जब भी क्लच दबाया जाता है तो ये महिंद्रा जीतो की जो गाड़ी है इससे जो है खिनखिनाहट की खिन कुछ ऐसे ही आवाज आती थी जब भी क्लच दबाया जाता था। तो गाइस, ये है महिंद्रा जीतो की, उसमें भी यही समस्या आ रही है, यही प्रॉब्लम आ रही है। तो आप इसमें लापरवाही बिल्कुल ना दिखाएं। आप गैराज में ले जा करके मैकेनिक से जरूर चेक करवाएं, ठीक करवाएं, जिससे आपको बड़ा नुकसान होने से बच सकते हैं। कोई भी आवाज हो, छोटी आवाज हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, मतलब जो गाड़ियों में आती है महिंद्रा जीतो की गाड़ी में, तो आप खुद ठीक कर सकते हैं तो ठीक है, नहीं कर सकते हैं गाइस तो आप मैकेनिक को जरूर एक बार चेक करवा लें, जिससे कि आप बड़े खर्चे से बच सकें, मतलब और बड़ी प्रॉब्लम में ना फंसें। तो ये गाड़ी में ये समस्या आ रही थी कि वो इंजन से खिनखिनाहट की आवाज आ रही थी। हमने ये गलती कर दिया है, जिससे के कारण हमको 4500 रुपए का खर्चा आया है। ये है इसका क्लच प्लेट और ये इसका है बैरिंग। तो आप देख सकते हो गाइस, ये क्लच प्लेट है। ये क्लच प्लेट जो है टूट गया है, जो खिनखिनाहट की आवाज आ रही थी। तो हम गैराज नहीं ले गए और ना ही मैकेनिक से चेक करवाया, जिससे कारण ये यहाँ पर ये क्लच प्लेट जो है टूट गया है। ये दिख रहा होगा यहाँ पर, ये क्लच प्लेट मतलब टूट गया है। और ये जो बैरिंग है क्लच प्लेट का, ये सेट होता है। ये बैरिंग जो है, बैरिंग भी देख लीजिए, ये भी बिल्कुल टूट ही गया है, बिल्कुल पूरी तरह से। यहाँ से पूरा प्लास्टिक लगा रहता है, ये टूट गया है। तो गाइस, यही प्रॉब्लम होता है अगर आपकी महिंद्रा जीतो की गाड़ी है, उसमें खिनखिनाहट की आवाज आती है जब भी आप क्लच दबाते हैं। तो यही समस्या हो सकता है कि जो क्लच प्लेट है उसकी ये जो बैरिंग है ये खत्म हो जाती है, चली जाती है। तो आप मैकेनिक से जरूर दिखाएं और अपना जो क्लच प्लेट है उसको नुकसान होने से बचाएं। अब अगर हमने सही समय पर दिखा दिया होता ये गाड़ी को, तो ये बैरिंग बस बदला जाता। ये जो क्लच प्लेट है ये सही था, 4-5 दिन तक नहीं ले गए, वही बजता रहा, आवाज आता रहा फिर भी। तो ये समस्या आ गई कि ये जो क्लच प्लेट है ये वही टूट गया, नहीं तो उतना खर्चा ना आता। खर्चे से कम खर्चे में ही निपट जाते, मतलब उतना खर्चा ना आ पाता, ये बैरिंग बस बदल दिया जाता। तो गाइस, आप ये समस्या से बचें, इसको नजरअंदाज ना करें। आवाज जब आने लग जाती है तो कहीं से मैकेनिक को दिखाएं। मतलब गाइस, कोई भी प्रॉब्लम आए तो अगर आप ठीक कर सकते हैं तो ठीक है, नहीं कर सकते तो आप एक बार जो है जरूर मैकेनिक से चेक करवा लें, ठीक गैराज ले जा करके। तो आप जो है बड़े खर्चे से बच सकते हैं। यही हमारा कहना है। आई होप यू गाइस वेरी एंजॉयिंग इन दिस वीडियो। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करना। अगर आप इस चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन कर लेना, जिससे हम जब भी नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। आई होप यू गाइस। और यह वीडियो में कौन सी बातें थी जो आपको बहुत अच्छी लगी गाइस, प्लीज हमें नीचे कमेंट बॉक्स पर लिख के बताना। ठीक गाइस, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय।